खांसी को दूर करने का घरेलू उपचार। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं काजल त्रिपाठी। स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल लाइव टिप्स में। फ्रेंड, आज हम आपको बताएंगे कि आपकी खांसी कैसे ठीक हो सकती है। फ्रेंड, हमें खांसी या जुकाम कभी भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि ठंडी में ही हो या फिर गर्मी में ही हो या फिर बरसात में ही हो। ये प्रॉब्लम्स हमको कभी भी हो सकती है। थोड़ा सा ठंडा गर्म होने पर माहौल मतलब कि मौसम हमको खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम्स होने लगती है और हम इसको बहुत छोटी सी बीमारी समझकर इसका इलाज करवाना भूल जाते हैं। बाद में बहुत बड़ी बीमारी बन के ये हमारे सामने आती है। तो चलिए फ्रेंड, इसके निवारण के लिए कुछ बताते हैं। फ्रेंड, बच्चों को अगर खांसी जुकाम जैसी कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो इनको 2 चम्मच शहद पिलाएं हर रोज़। नींबू के रस को शहद में घोलकर पिलाएं। इससे इनके खांसी की समस्या आसानी से दूर हो सकती है। और इसके साथ ही साथ अगर आपके घर में लौंग हो जो कि भगवान को चढ़ता है तो उसको आप इनको भूंजकर अच्छे से दें। और इसके साथ ही साथ अगर किसी बड़े इंसान को ये हुआ है तो लहसुन की कली में किसी शहद को थोड़ा सा मिला के और फिर उसके बाद बच्चों को दें। काली मिर्च अदरक वाली चाय बच्चों को दें। बड़े हो या बच्चे, ये सबके लिए हैं। मैंने कई बार इसमें बच्चे बोला, लेकिन ये सबके लिए है। तुलसी की चाय बनाकर दे सबको। तुलसी का पत्ता हमारे लिए रामबाण जैसा इलाज करता है और इसके साथ ही साथ हमारे शरीर की सारी परेशानियां नष्ट करता है। तो फ्रेंड, अभी मैंने खांसी के बारे में बताया यहाँ पे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप इसका भरपूर लाभ उठा सके। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।